हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आप सब कैसे, आशा करते अच्छे होंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज हम बड़ा बनाने जा रहे हैं उड़द से। उड़द हम फुला लेंगे रात में, फिर इसको अच्छे से धो लेंगे, मिक्सी में पीस लेंगे, पूरा बारीक पेस्ट पीसेंगे फ्रेंड्स। इसको बारीकी से पूरा पीस लेंगे, दरदरा नहीं रहे इसमें। देखिए अच्छे से, और फिर इसको 10 मिनट तक अच्छे से पूरा फेंटेंगे। तो वड़ा हम जितना ही फेंटेंगे उतना ही हमारा अच्छा फूला फूला सॉफ्ट बनेगा। देखिए इसमें हम जीरा पाउडर थोड़ा सा डाल देंगे, अच्छे से खूब फेंटेंगे। हाथी से हम अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट हमने फेंट लिया है। वेटर कितना अच्छा ही लग रहा है सॉफ्ट। कढ़ाई गरम किए कर लेंगे। इधर पानी भी हम चढ़ा देंगे, पानी भी गरम कर लेंगे। इसमें हल्का सा नमक डाल लेंगे। ये तेल हमारा गरम हो गया है। अब ऐसे ही हम अपने साइज़ से आप बड़ा बना लेंगे सब। गैस फ्रेंड्स मीडियम रखिएगा, नहीं तो जल जाएगा। ये देखिए कितना ही अच्छा फूला फूला बड़ा बन रहा है, कितना ही अच्छा से। वैसे सारा बड़ा बना लेंगे, तब तक हम दही फेंटेंगे। दही को अच्छे से मिला लेंगे। देखिए मेरा सारा बड़ा बन गया है। देखिए कितना ही सॉफ्ट बना है। जो गर्म पानी किए थे उसमें डाल लेंगे और हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। बड़ा और सॉफ्ट हो गया। देखिए अब इसको निकाल लेंगे। अच्छे से इसका पानी हम निकाल लेंगे, ज़्यादा नहीं दबाएंगे, हल्का ही दबाएंगे। फिर प्लेट में इसको सारा निकाल लेंगे। इस पर दही डालेंगे। देखिए फ्रेंड, दही डाल लेंगे। दही डाल लिए। देखिए नमक डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे, हरी चटनी डाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मीठी चटनी भी डाल लेंगे। मीठी चटनी के वीडियो मेरे चैनल पे पड़ा है, आप देख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, बड़ा बन के तैयार हो गया है। कितना ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।